Dear students, our sole concern is to know the nature of educational psychology. जैसे कि हम सब जानते हैं, हम always नेचर के हिसाब से चलते हैं. फॉर एग्जाम्पल, इफ वी हैव टूथ प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए हमें डेंटिस्ट की जरूरत पड़ती है. वी कैन नॉट कंसल्ट द कार्डियोलॉजिस्ट, वी कैन नॉट कंसल्ट द ऑप्थेमोलॉजिस्ट. अगर हमें आंखों में तकलीफ होगा, सो एट दैट टाइम नेचर ऑफ द प्रॉब्लम डिपिक्ट्स दैट वी हैव टू कंसल्ट द ऑप्थेमोलॉजिस्ट rather than the ENT or any other specialist. Same is the case with here. What is the nature of educational psychology? Dear students, the nature of educational psychology, behavior एक learner का study करना है. How the learner develops the relationship with the batchmates, with the teachers. कि किस तरीके से एक वीक और स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप लर्नर में पाई जाती है टुवर्ड्स द बैचमेट्स, टुवर्ड्स द क्लासमेट्स, टुवर्ड्स द टीचर्स, टुवर्ड्स द सोसाइटी मेंबर्स या पेरेंट के साथ. एजुकेशनल साइकोलॉजी कैन नॉट स्टडी द बिहेवियर ऑफ इंडस्ट्रियल वर्कर्स, मिलिट्री मैन, क्योंकि मिलिट्री मैन का बिहेवियर स्टडी करने के लिए मिलिट्री साइकोलॉजी डील करती है. इंडस्ट्रियल साइकोलॉजी इंडस्ट्रियल वर्कर्स का बिहेवियर स्टडी कर लेती है.